बड़ी खबर। सर्वोटेक रिन्यूएबल पावर सिस्टम लिमिटेड ने नॉर्थर्न सेंट्रल रेलवे आगरा डिवीजन से 3 मेगावाट का रूफटॉप सोलर प्रोजेक्ट हासिल किया। कंपनी की 29 सितंबर 2025 की प्रेस रिलीज के मुताबिक इस कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू लगभग 13 करोड़ है। सर्वोटेक इस पूरे प्रोजेक्ट का काम करेगा, डिजाइन, मैन्युफैक्चरिंग, सप्लाई, इंस्टॉलेशन और कमीशनिंग अलग अलग रेलवे साइट्स पर। यह कदम रेलवे की ग्रीन एनर्जी विजन को और मजबूत करेगा, जिससे बिजली की लागत कम होगी और कार्बन उत्सर्जन में भी कमी आएगी। ध्यान रहे, यह सिर्फ कंपनी की प्रेस रिलीज पर आधारित जानकारी है, किसी भी तरह की निवेश सलाह नहीं है। ऐसी मार्केट और कंपनी से जुड़ी अपडेट्स के लिए चैनल इन्वेस्ट विद अमन को जरूर फॉलो करें। दिस इज नॉट अ फाइनेंशियल एडवाइस।